आज मैं बोया बाय M1 जो कि रिकॉर्डिंग माइक है उसकी अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ। ठीक है, ये रिकॉर्डिंग माइक है, ये मैक पीसी और लैपटॉप के लिए यूज़ होता है। तो इसकी ये स्पेसिफिकेशन है। ठीक है, आप देख लिए, बाद में इसके बारे में बात करेंगे। ठीक है, 6 मीटर वायर है, तो इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। ठीक है, सबसे पहले मैं इसको अनबॉक्स करता हूँ, फिर उसके बारे में कुछ बातें करेंगे। तो सबसे पहले जब मैं इसको अनबॉक्स करता हूँ तो इसमें आपको एक पाउच मिलता है। ठीक है, ये देख लीजिए, मैं इसको निकाल लेता हूँ। ये देख लीजिए, पाउच है, ये वारंटी कार्ड है, इसमें कुछ है नहीं लेकिन बस दे दिया गया है। ठीक है, और यहाँ पर आपको एक छट्टी मिल जाती है। ठीक है, एक कॉपी मिल जाती है, इसमें सब कुछ है। अगर आप इसको देखना चाहते हो इसके लिंक डिस्क्रिप्शन में दे, वहाँ जाकर इसको पढ़ सकते हैं। तो इस पाउच से मैं निकाल देता हूँ तो यहाँ पर माइक आ जाता है। ठीक है, यहाँ पर 3.5 mm जैक, ये देख लीजिए, और 6 मीटर वायर है, तो बहुत बड़ा वायर है। ठीक है, यहाँ पर आपको कैमरा ऑन ऑफ यहाँ पर दिख जाता है। यहाँ पर आप सेल लगा सकते हैं। ठीक है, बैटरी है, बैटरी लगा सकते हैं यहाँ पर एक ऑफ स्मार्टफोन है और कैमरा है। ऑफ स्मार्टफोन का मतलब कि आप इसको स्मार्टफोन के साथ लगा सकते हैं, लैपटॉप के साथ लगा सकते हो। कैमरा का मतलब कि आप इसको DSLR के साथ लगा सकते हैं। यहाँ पर आपको माइक मिल जाता है। ठीक है, आप देख सकते हैं। तो अब कुछ और चीज़ें हैं यहाँ पर, इसमें आपको यहाँ पर LR44 सेल मिल जाता है, ये बैटरी है। ठीक है, इसके बाद ये एडाप्टर है, और यहाँ पर आपको क्लिप मिल जाता है। ठीक है, जो आप अपने कॉलर के साथ लगा सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर फोम मिल जाता है जो कि आप माइक में लगा सकते हैं। ठीक है, तो बस यही थी वीडियो। और इसके अब स्पेसिफिकेशन के बारे में कुछ बात करते हैं कि इसके क्या खुसूसियात है। ठीक है, और जो ये मैं रिकॉर्ड कर ये भी इसी माइक से कर रहा हूँ। ठीक है, तो उसके बाद पोलर पैटर्न में ओमनी डायरेक्शनल है। इसका मतलब कि हर तरफ से आवाज़ को डिटेक्ट कर सकते हैं। फ्रिक्वेंसी रेंज में 65 हर्ट्ज से 18 किलो हर्ट्ज तक इसको डिटेक्ट कर सकता है। इसमें से और क्या है, कनेक्टर में 3.5 mm जैक है और 4 पोल गोल्ड प्लग है। ठीक है, एक्सेसरीज में लेपल क्लिप है, LR4 बैटरी है, फोम एंड स्क्रीन है, एडाप्टर है। ठीक है, और केबल 6 मीटर है। ठीक है, बस यही था। अगर आपको वीडियो चले तो प्लीज़ लाइक करो, चैनल को